इस दृश्य को देखकर आपको ये लग रहा होगा कि एक फ्लेमिंगो दूसरे फ्लेमिंगो को बहुत ज़्यादा हर्ट कर रहा है, उसका खून चूस कर। लेकिन ये फ्लेमिंगो बर्ड्स चिक को फीड कर रही होती है, क्योंकि जो रेड सब्सटेंस आप देख रहे हैं ये एक्चुअली ब्लड नहीं बल्कि रेड क्रॉप मिल्क होता है, जो कि ये बर्ड्स अपने डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में बनाती हैं और जिससे वो अपने यंग वंस को फीड करते हैं। क्रॉप मिल्क एक सीक्रेशन होता है जो कि प्रोटीन और फैट रिच सेल्स का मिलकर बना हुआ होता है। फ्लेमिंगो बर्ड्स अपनी चोंच में काफी सारा पानी भर लेते हैं और एडिबल ऑर्गेनिज्म जैसे कि प्लांट मटेरियल, स्मॉल इंसेक्ट, फिश जिसे वो अलग करके फिर खाते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।